चलो देखते हैं एलजी का रेफ्रिजरेटर है। देख सकते हो ग्रिल असेंबली दोनों फैन ठीक ठाक चल रहा है। कूलिंग कॉइल में कूलिंग नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है, बर्फ वगैरह कुछ भी नहीं है। कूलिंग कॉइल है, कस्टमर यही कंप्लेंट था 3 दिन लगा उसका फ्रिज ठंडा नहीं हो रहा है। हम इसलिए देखने के लिए आए थे। देख सकते हो कूलिंग कॉइल में कूलिंग टोटल भी नहीं है। देख सकते हो फ्रिज कंटिन्यू तो चल रहा है लेकिन कूलिंग नहीं हो रहा है। अभी हमें देखेंगे, देख सकते हो पीछे जाए कंप्रेसर देख रहे हैं, कंप्रेसर भी ठीक ठाक चल रहा है। ये जो कंप्रेसर साइड जो ड्रेनेज पानी है उसमें ऑयल वगैरह है, उसका जो रिफ्रिजरेटर है वो कूलिंग कॉइल में मतलब लगता है वो लीकेज है। अभी उसको हम प्रेशर देंगे, देखेंगे दूसरा वीडियो में। अभी ये लीकेज है इसलिए ठंडा नहीं हो रहा है।